बहुत सख्त जिस्म में दर्द होता है। बाज़ बाज़ पेशेंट ये कहते हैं कि इतना शदीद दर्द होता है कि हमसे चला नहीं जाता। आकुपंक्चर पॉइंट जो इस वक्त हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है कि जो फ्लू है और जो नज़ला हो रहा है, छींकें आ रही है, कफ हो रही है, उसके लिए हम आपको 3 से 4 पॉइंट्स बताना चाहेंगे। जो उभार है उसको आपने इस तरह 10 से 15 सेकंड के लिए या तो इसकी सर्कुलर मूवमेंट कीजिए। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पे। मेरा नाम डॉक्टर सैयद शहाबुद्दीन, आप देख रहे हैं पेन रिलीफ प्रोफेशनल बाय डॉक्टर सैयद शहाबुद्दीन। हमसे शिकवा किया गया है कि डॉक्टर साहब आपने कुछ अपने प्रोग्राम्स में आकुपंक्चर पॉइंट्स का बताया था और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा फीडबैक बहुत मस्बत रहा कि उन लोगों ने जिनको इन्होंने सीरियसली किया वो उससे सूदमंद रहा उनके लिए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। आजकल हमसे ये पूछा गया कि दर्द के अमराज तो खैर चल ही रहे हैं, लेकिन आजकल वायरल इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा है। आप देख रहे होंगे तकरीबन हर घर में एक जैसे कोरोना की कैफियत है। मेरा ये मानना है कि उसी का एक वेरिएंट इस वक्त तकरीबन तमाम पाकिस्तान में, खसूसन पंजाब में वो चल रहा है। बहुत सख्त जिस्म में दर्द होता है। बाज़ पेशेंट ये कहते हैं कि इतना शदीद दर्द होता है कि हमसे चला नहीं जाता। फ्लू, नज़ला हो जाता है, खांसी हो जाती है, बुखार हो रहा है। तकरीबन अलामात जो है वो कोरोना की ही मिलती जुलती हैं। आकुपंक्चर पॉइंट जो इस वक्त हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है कि जो फ्लू है और जो नज़ला हो रहा है, छींकें आ रही है, कफ हो रही है, उसके लिए हम आपको 3 से 4 पॉइंट्स बताना चाहेंगे। उम्मीद है कि इंशाल्लाह जब आप उसको इस यकीन के साथ कि अल्लाह उसमें आपके लिए शिफा रखेंगे, आप जब प्रैक्टिस करेंगे तो आपके लिए उसमें बेहतरी होगी। पहला पॉइंट, नाक के साथ ये नथना और नथने की ये पॉइंट जहाँ पे ये बिल्कुल हमारे ऊपर लिप के साथ टच कर रहा होता है, उम्मीद है कि ये नज़र आ रहा होगा। इसको आपने प्रेस करना है। ये आकू प्रेशर पॉइंट्स होते हैं, यानी कि ये प्रेशर पॉइंट्स हैं आपके। हमने नीडल नहीं लगानी, आपने इसको इस तरह प्रेस करना है सिर्फ 10 से 15 सेकंड के लिए। दोबारा दोनों जाने, ठीक है। ये हाथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। एक पॉइंट ये हो। दूसरा पॉइंट, इसी नाक की हड्डी को आप फॉलो करेंगे और जहां ये हमारा आंख के साथ इसका ये कनेक्शन बनता है, ये इससे मिलती है जाके, इसके अंदर जो डिप है ये आप फील करेंगे, इसको आपने प्रेस करना है। उम्मीद है कि ये चीज़ आपको नज़र आ रही होगी। दोबारा इस साइड से भी ये चीज़। तीसरी चीज़, ये जो प्रोमिनेंस होती है हमारी, जिसे हम कहते हैं कि ये हमारे चीक्स, रुखसार जो है, इसको अगर आप यहाँ महसूस करेंगे तो आपको एक डिप्रेशन सा फील होगा, खड्डा सा महसूस होता है। इसको आपने प्रेस करना है उसी तरह 10 से 15 सेकेंड। सेकेंड लास्ट, हमने थर्ड आई की बात की थी कि जब हम इसको नाक के साथ बिल्कुल इधर जाएंगे तो मिड ऑफ द ब्रोस, तो यहाँ पे इस पॉइंट पे आप इसको प्रेस करेंगे। दोबारा 10 से 15 सेकेंड। आप देखिए ये सारे पॉइंट्स जो है ये हमारे उसी एयरवे के साथ अटैच है। आखिरी पॉइंट, हमने ये जो हाथ का एक पहले भी पॉइंट बताया था, इसकी जो मोस्ट प्रोमिनेंस आपको फील होगी, जो उभार है, उसको आपने इस तरह 10 से 15 सेकंड के लिए या तो इसकी सर्कुलर मूवमेंट कीजिए या इसको दबा के रखिए। सर्कुलर मूवमेंट भी कर सकते हैं। ये तमाम पॉइंट्स के लिए है। मैं दोबारा बताऊंगा कि आकुपंक्चर में नीडलिंग भी होती है, लेज़र भी होता है। मैं आप लोगों की आसानी के लिए मैं हमेशा जो है ना प्रेशर पॉइंट्स के ऊपर इंसिस्ट करता हूँ कि वो आप आसानी से खुद कर सकते हैं। और इंशाल्लाह आप इस यकीन के साथ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसके लिए, इसके अंदर आपके लिए शिफा रखेंगे, आप देखेंगे इससे बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। क्योंकि इस वक्त ये जो फ्लू है घर घर की कहानी है और हमारे जो मरीज़ हैं जो दायमी दर्द में मुब्तला हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान थे। तो हमने कोशिश की है कि आपको ये चीज़ जो है, आपको पंक्चर पॉइंट्स ये भी हम बताएं, इसे हम अल्टरनेटिव मेडिसिन कहते होते हैं। और आखिर में वही कि दर्द को ख़त्म करें, उम्मीद को नहीं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और ये मालूमात अपने दोस्तों, अजीज़ व अक़ारिब, रिश्तेदारों और जो आप देखते हैं कि दर्द के मुब्तला है मरीज़,
उनके साथ ज़रूर शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम।